अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करता हूँ कि तमाम दोस्त ठीक ठाक होंगे। मेरी दुआ है कि अल्लाह पाक सबको खुश रखे, अपने हिफ्ज़-ए-ईमान में रखे। आज का व्लॉग सुबह सुबह से बारिश हो रही है और रात से ही बारिश हो रही है, कल से। तो आज का व्लॉग यहाँ से स्टार्ट किया है होम से। उम्मीद करता हूँ कि जिन दोस्तों ने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ऑन कर लें ताकि नेक्स्ट वीडियो देख सकें। आए देखिए। उम्मीद करता हूँ कि आज का व्लॉग अच्छा लगा होगा और कमेंट करके अपनी राय का इज़हार लाजमी करना। मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में। राना एजाज को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।